हार्ट मर्मर दिल से आने वाली एक असामान्य आवाज होती है। आप यहाँ पर उस आवाज को सुन सकते हैं। वहीं एक नॉर्मल हार्ट की आवाज क्या होती है ये भी आप सुन सकते हैं। हार्ट मर्मर हृदय के अंदर डिस्टर्ब ब्लड सर्कुलेशन के कारण आती है। मर्मर एक सामान्य आवाज या फिर किसी बड़ी बीमारी का संकेत भी हो सकती है, इसलिए इसे कभी अनदेखा ना करें। आपको बता दें, ब्लड सर्कुलेशन के समय हल्की आवाज आना सामान्य होता है, जिसे बेनाइन फ्लो मर्मर कहते हैं। ऐसा दिल में तेज ब्लड सर्कुलेशन के कारण होता है। बेनाइन फ्लो मर्मर किसी भी ऐसे व्यक्ति को हो सकता है जिसने एक्सरसाइज की हो, सीढ़ियां चढ़ा हो या उतरा हो, तेज बुखार हो या वो गुस्से में हो। मर्मर से लगभग 10% युवा और 30% बच्चों को कोई नुकसान नहीं होता। इस तरह के मर्मर को इनोसेंट मर्मर भी कहते हैं। हार्ट मर्मर की आवाज वॉल्व या हार्ट चैम्बर्स में गड़बड़ी का संकेत हो सकती है। इसके अलावा दिल के दो हिस्सों के बीच असामान्य कनेक्शन के कारण भी ऐसा हो सकता है। हार्ट मर्मर के कारण। नंबर 1, दिल के वॉल्व की असामान्यता। हमारे दिल में 4 वॉल्व होते हैं: एओर्टिक, मिट्रल, ट्राइस्किप्ड और पल्मोनरी वॉल्व। इनमें से जब किसी भी वॉल्व का मुंह नैरो हो जाता है तो ब्लड सर्कुलेशन बाहर की ओर होने में दिक्कत आती है, या वॉल्व लीक हो तो खून का प्रवाह पीछे की ओर होता है, जिससे हार्ट मर्मर होने की संभावना बढ़ जाती है। नंबर 2, मिट्रल वॉल्व प्रोलैप्स। जब मिट्रल वॉल्व को बंद करने वाली लीव्स ठीक से बंद नहीं हो पाती तो ब्लड सर्कुलेशन के लेफ्ट वेंट्रिकल से ऊपर के बाएं ऑट्रियम में लीक हो जाता है, या इसका वेंट्रिकल से ऑट्रियम की ओर यानी पीछे से आगे की ओर सर्कुलेशन होता है, जिससे कभी कभार हल्की या अजीब आवाज आती है। नंबर 3, जन्मजात हृदय रोग। हर साल लगभग 25,000 बच्चे ऐसे पैदा होते हैं जिन्हें जन्मजात हृदय की समस्याएं होती हैं। जन्मजात हृदय रोग यानी दिल की वे बीमारियां जो जन्म से ही होती हैं, जैसे सेप्टल डिफेक्ट्स और पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। सेप्टल डिफेक्ट्स को दिल में छेद के नाम से भी जाना जाता है। ये दिल के सेप्टम यानी दाएं और बाएं हिस्से के बीच की दीवार में एक असामान्य छेद होता है। पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस यानी जन्म से पहले पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा से होकर खून भ्रूण के फेफड़े में आ जाता है। क्योंकि भ्रूण सांस नहीं लेता है, बच्चे के जन्म के बाद उसके फेफड़े काम करने लगते हैं और पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस बंद हो जाती है। हार्ट मर्मर के सिम्टम्स। जब मर्मर से हृदय के रक्त को पंप करने की क्षमता प्रभावित होती है तो इसे हार्ट मर्मर का संकेत कह सकते हैं, जैसे सांस लेने में तकलीफ, सिर में हल्कापन, तेज धड़कनों के दौरे, छाती में दर्द, शारीरिक श्रम कर पाने में तकलीफ होना। हार्ट फेल होने के लक्षण। कुछ हार्ट मर्मर हानिकारक नहीं होते, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप इसे नजरअंदाज करें। अगर आपको हार्ट मर्मर का कोई भी संकेत महसूस हो तो किसी हार्ट एक्सपर्ट से संपर्क जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।